दोस्तों गर्मा गर्म टेस्टी अंडा वाला पराठा बनाने के लिए क्या करना है चलिए बताता हूँ। बाउल में 3 अंडे फोड़ के डालें, ऊपर से डालें प्याज, कटी हुई हरी मिर्च, नमक, काली मिर्च, चिली फ्लेक्स और धनिया डाल के सबको अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद मैदे की लोई बनाकर उसे कुछ इस प्रकार से बेल लें और उसे कुछ इस प्रकार से कट लगा दें और उसे इस प्रकार से फोल्ड करके फिर से बेल लें और उसे सीधा अंडे के घोल में डुबाकर पैन में पका लें। आपका अंडा वाला पराठा बन के तैयार है। अब इसे गर्मा गर्म खाओ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ।